الحمد لله رب العالمين على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم فقال الله في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم وقال الله في مقام آخر فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتبعوا السواد العظم فإنه من شز في النار أو كما قال عليه السلام آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أمير المؤمنين خليفة المسلمين غيظ المنافقين حضرت سیدنا عمر بن خطاب الفاروق الاعظم رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں ان الدعاء موقوف بین السماء والارض لا يصعد منه شيء حتى تصلي على نبيك. حضرت عمر فاروق اعظم فرماتے ہیں کہ بے شک دعا زمین اور آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے، یعنی لٹکی رہتی ہے، جب تک کہ اپنے نبی حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک نہ پڑھ لیا جائے. یعنی اس حدیث پاک کا معنی یہ ہے کہ بندہ جو دعا کرتا ہے اس وقت تک دعا بارگاہ قبولیت تک نہیں پہنچتی جب تک کہ وہ حضور کی بارگاہ میں درود نہ پڑھے. لہذا جب بھی آپ دعا کریں یا کوئی وظیفہ پڑھیں، کوئی ورد کریں تو چاہتے ہیں کہ قبول ہو، تو وظیفہ دعا کرنے سے پہلے درود پاک پڑھ لیا کریں، چونکہ درود پاک ایسا وظیفہ ہے جو ہر حال میں قبول ہونا ہے. اور پھر جو اس کو پڑھتا ہے اس کی برکت سے جو دعائیں مانگتا ہے اللہ تعالیٰ درود پاک کے وسیلے سے اس کی دعائیں بھی قبول فرما لیتا ہے. تو اول آخر ہر وظیفہ، ہر دعا، ہر عمل سے پہلے درود پاک پڑھنے کی آپ سعادت حاصل کیا کریں. چونکہ ہم یہ درس شروع کر رہے ہیں اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارا درس اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے، تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم درود پاک پڑھیں. اس لیے آج یہ نہایت ہی محبت کے ساتھ دل لگا کر گنبد خضرا کی طرف ساری توجہ لگا کر نہایت ہی ادب و تعظیم کے ساتھ اپنے محبوب کریم کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و کریمنا و نبینا مولانا محمد و علی آلہ و بارک و سلم. حاضرین محترم، ہفتہ واری درس عقائد کا سلسلہ ہے اور آج ہم جس سلسلے میں بات کریں گے جس موضوع پر، وہ تقلید کی شرعی حیثیت کیا ہے. سب سے پہلے ہم سمجھتے ہیں تقلید کیا ہے، چونکہ یہ ہماری ایمان اور عقیدے کی بات ہے، اس کا سمجھنا انتہائی ضروری ہے اور اس بارے میں خاص کر مسلمانوں کو علم حاصل کرنا بھی، معلومات رکھنا ضروری ہے. ہم نے دیکھا ہے کئی نوجوان ہمارے ایسے ہیں جو
गैर मुकल्लदियत के फितने के शिकार हो चुके हैं, और इसकी सबसे बड़ी वजह यह होती है कि सुन्नी मुसलमान अपना अकीदा, अपना ईमान सीखता नहीं, पता नहीं होता है। फिर दूसरे लोग जो झूठ बोल करके और कुरारू हदीस के नाम पर धोखा देते हैं, वो उनसे माइल हो जाता है, उनसे मानूस हो जाता है, और फिर अपना असल सच्चा पक्का हक दीन अहले सुन्नत को छोड़ करके वो किसी और मज़हब और किसी और फ़िरक़े की तरफ चला जाता है। ये बहुत बड़ा अलमिया है और अहले सुन्नत का बहुत बड़ा नुकसान है। अगर हमें पता होना कि हमारा अकीदा क्या है, और हमारा अकीदा कुरान और सुन्नत से साबित है, वही अकीदा है जो 14 सदियां पहले सहाबे कराम का अकीदा था, तो हम कभी भी अपने इस पुराने मज़हब को छोड़कर किसी बद मज़हब के दामे फरेब में नहीं आएंगे। लेकिन अफसोस ही होता है कि लोग सीखते नहीं हैं, और उसके बाद जो कोई नई नई बातें करता है, कुरान और हदीस के नाम पर फरेब देता है, उसकी तरफ चले जाते हैं। आज ये मौजू बड़ा हसास है, समझने की ज़रूरत है। तकलीद की शरई हैसियत, देखें हम मुकल्लिद हैं। मुकल्लिद का माना ये होता है कि हम अहकाम शरीयत में, जैसे नमाज, रोज़ा, वज़ू, गुस्ल के जो मसाइल हैं, अहकाम हैं, इन अहकाम शरीयत में इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की पैरवी और तकलीद करते हैं। यानी उन्होंने कुरान और सुन्नत से जो मसाइल शरीयत को अखज़ किया है, इस्तिम्बात किया, इस्तिखराज किया है, शरई मसाइल को अपनी समझ से कुरान और सुन्नत की रोशनी में जो निकाला है और निकाल कर उम्मत के सामने पेश किया है, हम उन्हीं मसाइल को फॉलो करते हैं, उन्हीं अहकाम पर अमल करते हैं, इमाम आज़म के बताए हुए उसूल के मुताबिक। इस वजह से हम उनके मुकल्लिद कहलाते हैं। और ये भी याद रखना कि तमाम उलमा का इस बात पर इजमा और इत्तेफाक है कि तकलीद करना उम्मत मुस्लिमा पर वाजिब है। अगर कोई तकलीद नहीं करता है तो वो गुनाहगार होगा। ठीक है, सबसे पहले इस लफ्ज़ की हम तारीफ कर देते हैं ताकि इसको आप याद रखना है हमेशा के लिए कि तकलीद किसको कहते हैं, और फिर ये बताएंगे कि किन अहकाम में तकलीद की जाती है। फिर अगली बात ये होगी कि तकलीद का सबूत कुरान से भी है और हदीस पाक से भी है, बल्कि सहाबे कराम के अमल से भी ये बात साबित है। सहाबे कराम भी बाज़ सहाबा बाज़ की तकलीद किया करते थे शरीयत के अहकाम में, तो ये अमल सहाबा से सुन्नत भी है, समझ ले सहाबे कराम की। तो अल्हम्दुलिल्लाह बताएं कि अहले सुन्नत वो मज़हब और वो जमात है जिसका कनेक्शन, जिसका ताल्लुक बारगाह है सहाबा से और अहले बैत से कायम है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें इस पर नाज करना चाहिए। वो बदनसीब लोग हैं, वो बदनसीब, इंतहाई बदनसीब हैं जो सहाबे कराम के मज़हब को, सहाबा के दीन को, औलिया के का इख्तियार किया हुआ दीन और मज़हब और मसलक को छोड़ कर के किसी और की तरफ चले जाते हैं। क्योंकि ये दौर फितनों का दौर है प्यारे, इसमें अपना ईमान और अकीदा बचाना इंतहाई ज़रूरी है। अब सबसे पहले हम समझ लेते हैं तकलीद किसे कहते हैं। तकलीद का एक माना होता है लगवी, एक माना होता है शरई। लगवी माना होता है कलादा डालना, यानी गले में हार पहनना। कलादा कहते हैं पट्टा डालने को, तकलीद कहते हैं, ये लगत के अतबार से है। शरई माना होता है कि तकलीद का माना होता है कि हुवल अख़ज़ु बिकौलिल गैरे बग़ैर मारफत दलील ही, यानी मुज्तहिद के कौल पर बग़ैर उससे दलील का मुतालबा किए हुए अमल करना, ये तकलीद कहलाता है। तकलीद किसे कहते हैं, इन किसी के कौल को मानना, उससे दलील का मुतालबा ना करें, बग़ैर दलील का मुतके मुतालबा के किसी के कौल को मानना, ये ख्याल करते हुए कि इसका कौल हमारे लिए हुज्जत है, इसको शरीयत के अहकाम में तकलीद कहा जाता है। जैसे कि हम इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की कौल को मानते हैं, उनसे हम दलील का मुतालबा नहीं करते हैं, उनके कौल को और जो उन्होंने मसाइल निकाले हैं उनको मानते हैं, और ये ख्याल करते हैं कि ये हमारे लिए हुज्जत है, और दलील हम मुतालबा नहीं करते हैं, लेकिन
जिसके कौल की हम पैरवी कर रहे हैं उसके पास ज़रूर उस कौल की दलील मौजूद है, लेकिन चूंकि मुकल्लिद के लिए दलील का जानना ज़रूरी नहीं है, मुकल्लिद के लिए ज़रूरी है कि उस कौल पर उन अहकाम पर अमल करना शुरू कर दे। इसकी मिसाल आपको यूँ बताऊँ कि जैसे कि आपको कोई मसला दरपेश हुआ, मसला क्या पेश हुआ कि नमाज आप पढ़ रहे थे, नमाज में आपने क्या कहते हैं कि सना पढ़ना भूल गए। अब उसके बाद में फिर आप नमाज पढ़ के फारिग हुए, सोचे कि आज तो हमने सना पढ़ा नहीं, अब हमारी नमाज होगी या नहीं होगी, फासिद होगी कि सद्दे से वाजिब होगा, ये मसला दरपेश हुआ। अब आप क्या करेंगे, आप क्या कुरान उठाएंगे, हदीस उठाएंगे कि लाओ कुरान देखने, कुरान में कहाँ लिखा है मसला कि सना ना पढ़े तो नमाज होती है कि नहीं होती है, हदीस पाक आप पढ़ सकते हैं ना, आप सीधे जाएंगे किसी आलिम के पास, इमाम साहब के पास कि हज़रत ये मसला दरपेश हुआ है, हमने नमाज में सना नहीं पढ़ी, भूल गए, अब हमारे लिए क्या हुक्म है, नमाज होगी या नहीं। तो आलिम साहब आपको जवाब देंगे कि सना पढ़ना सुन्नत है नमाज में, लिहाजा अगर सना छूट भी जाए तो भी नमाज हो जाएगी, आप चले जाएंगे सुन करके। आप तो ये नहीं कहते हैं कि हमको दिखाओ कुरान में कहाँ लिखा है, हदीस में कहाँ लिखा है, ना, बल्कि आपने आलिम के कौल को बग़ैर दलील नहीं मांगा कि कहाँ लिखा है हदीस में, कहाँ लिखा है कुरान में, ये दिखाओ, बग़ैर दलील का मुतालबा किए हुए आलिम के कौल पर अमल किया और अमल करना शुरू कर दिया। इसी को समझ लें तकलीद कहते हैं, इसी को क्या कहते हैं, तकलीद कहते हैं। अब बताइए कौन नहीं करता है इस दौर में, हैं जो अवामुन्नास हैं, जिनको कुरान अजीम सही तरीके से पढ़ना नहीं आता है, उनका काम यही है, उनका काम यही है कि वो उलमा से पूछ कर उस पर अमल करते रहे, ठीक है ना, इसको तकलीद कहते हैं। अब सबसे पहले तकलीद का सबूत खुद कुरान अजीम में है, सूरह फातिहा हम पढ़ते हैं, पहली दलील ये तकलीद कहाँ से साबित है, आप सूरह फातिहा पढ़ते हैं इहदिनस्सिरातल मुस्तकीम, हर रोज़ पढ़ते हैं, इसका माने होता है अल्लाह हमें सीधा रास्ता चला, सिरात मुस्तकीम माने सीधा रास्ता, दुआ करते हैं अल्लाह ने अपने बंदों को इस सूरत में दुआ करने की तालीम दी है, मेरे बंदो मेरी बारगाह में इस तरह दुआ करो, इहदिनस्सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह हमें सीधा रास्ता चला। अब एक सवाल हुआ कि सीधा रास्ता है कौन, सिरात मुस्तकीम किसे कहते हैं, उसका जवाब खुद इसी में है, सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिस पर ऐ मौला तूने इनाम किया, एहसान किया, उन लोगों का रास्ता सीधा, ये नहीं फरमाया कि सिरातल कुरान, कुरान का रास्ता सीधा है, सिरातल हदीस, हदीस का रास्ता सीधा है, हालांकि कुरान और हदीस का रास्ता बिल्कुल सीधा है, कोई शक नहीं, लेकिन अल्लाह ने यह नहीं कहा किस तरह दुआ करो कि सिरातल कुरान वल हदीस, कुरान और हदीस के रास्ते पर चला, नहीं, बल्कि क्या फरमाया, सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पर चला जिन पर तूने एहसान किया है। अब फिर सवाल कायम हुआ एहसान किस पर किया अल्लाह ने, इनाम किस पर किया, तो सूरह निसा में है अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबीजीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन, अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदे अम्बिया हैं, सिद्दीकीन हैं, शहदा हैं, वस्सालिहीन और तमाम अलिया और उलमा हैं, तमाम अलिया और उलमा ये वो बंदे हैं जिन पर अल्लाह ने इनाम किया और एहसान किया है। और आप तालीक उठा करके देख लें, किसी से पूछ लें, जितने भी अलियाए कराम गुजरे हैं, अलिया उलमा मुहद्दिसीन मुफक्किरीन और मुज्तहिदीन, मुज्तहिदीन तो खैर उनकी इत्तबा की जाती थी, मुफस्सिरीन मुहद्दिसीन और उलमा फुकहा जितने गुजरे हैं, और उलमा वगैरह सारे मुहद्दिसीन सारे मुफस्सिरीन सारे अलिया सारे उलमा ये सब के सब मुकल्लिद रहे हैं, इनका रास्ता तकलीद का रास्ता था, इन्होंने भी किसी इमाम की पैरवी की सारी ज़िंदगी, खुद हमारे गौसे आज़म सरकार जो ताजदार अलिया हैं शहनशाह अलिया हैं, वो इमाम अहमद बिन हम्बल की पैरवी करते थे अहकाम शरीयत में, मुकल्लिद थे, इमाम गजाली मुकल्लिद थे, शाफी मसलक के थे, और बल्कि जो मुहद्दिसीन है ना जिनसे हदीसें हम पढ़ते हैं सुनते हैं, इमाम बुखारी शाफी मस्तक के मुकल्लिद थे, इमाम मुस्लिम सब तकलीद करते थे, इमाम इबिन माजा इमाम नसई इमाम अबू दाऊद जितने मुहद्दिसीन गुजरे हैं सब मुकल्लिद थे,
सब किसी न किसी इमाम की पैरवी और तकरीर ज़रूर किया करते थे, जितने औलिया और सालिहीन गुजरे हैं। अब बताइए कि जो अल्लाह के नेक बंदे हैं, ये सब मुहद्दिसीन औलिया उलमा, ये सब अल्लाह के नेक बंदे हैं, इनका रास्ता कौन सा है? इनका रास्ता तकलीद का रास्ता है, ये मुकल्लिद थे। तो लिहाजा पता चला कि हम इनके रास्ते पर चलने की दुआ करते हैं। किन के रास्ते पर? जो तकलीद का रास्ता इख्तियार किए हुए थे, जो मुकल्लिद थे, इन्हीं के रास्ते पर चलने की तो हम दुआ करते हैं, हम दुआ करते हैं। तो पता चला कि ये लोग हक थे और हक पर हैं। तो तकलीद का जो रास्ता है ना, वो कुरान से साबित हुआ कि यही रास्ता अल्लाह के नेक बंदों का, इनाम याफ्ता बंदों का रास्ता है। और अल्लाह ने हमसे फरमाया है कि मेरे बंदो, तुम इन्हीं के रास्ते पर, किन के रास्ते पर? जिनका रास्ता तकलीद का रास्ता था, मुकल्लिदीन के रास्ते पर चलने की हमें तौफीक अता फरमा। कुरान अजीम की इस सूरह फातिहा की इस आयत से तकलीद का सबूत हुआ। उसके बाद अब आगे आए सूरह अन्निसा की आयत नंबर 59। अल्लाह पाक ने क्या फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू अतीउल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह की इताअत करो, व अतीउर रसूला और रसूल की इताअत करो, व उलिल अम्र मिनकुम और तुम में जो अमर वाले हैं यानी हुक्म वाले हैं उनकी इताअत करो। देखो इस जगह तीन इताअत का जिक्र हुआ ना, अल्लाह की इताअत का जिक्र हुआ, मैं साफ कुरान पढ़ रहा हूँ, उसके रसूल की इताअत का जिक्र हुआ, और तीसरी व उलिल अम्र मिनकुम और जो तुम में हुक्म वाले हैं अमर वाले हैं, मैं बता रहा हूँ अमर वाले कौन लोग हैं, उनकी इताअत करो। अब सवाल ये है कि देखे अल्लाह की इताअत तो कुरान है, अल्लाह का कलाम है, रसूल की इताअत करने का मकसद हदीस पाक है जो रसूल की, रसूल की इताअत यानी हदीस पर। अब अगर कुरान और हदीस काफ़ी होता उम्मत के लिए तो अल्लाह ताला तीसरे की इताअत का हुक्म ना देता, तीसरे की इताअत का हुक्म ना देता। जब जो कहते हैं ना हमारे लिए सिर्फ कुरान हदीस काफ़ी, हमें किसी इमाम की पैरवी करने की ज़रूरत नहीं है, किसी इमाम की तकलीद करने की ज़रूरत नहीं, उनको पूछा कि अल्लाह ने तो तीन इताअत करने का हुक्म दिया है, कुरान और हदीस तो अल्लाह उसकी रसूल की इताअत हो गई, जब अल्लाह उसकी रसूल की इताअत और कुरान और हदीस ही काफ़ी है, आगे कुरान ने फरमाया व उलिल अम्र मिनकुम जो अम्र वाले हैं उनकी इताअत करो, तो फिर उनकी इताअत का हुक्म क्यों दिया? क्या कुरान और हदीस काफ़ी ना था? तो कुरान और हदीस यकीनन काफ़ी है, लेकिन ये तो समझो पहले कि प्यारे कुरान और हदीस तुम्हें समझाएगा कौन, तुम्हें बताएगा कौन, कुरान और हदीस से मसाइल कौन निकाल कर बताएगा? तो जो कुरान और हदीस से मसाइल निकाल कर बताएंगे वही उलुल अमर हैं, और उनकी तकलीद करना दर हकीकत कुरान और हदीस की ही तकलीद करना है, अलग नहीं है, ये ध्यान रखना है आपको। जो कहते हैं ना हमारे लिए कुरान और हदीस काफ़ी है, जाहिलो तुमको कुरान कौन बताएगा ये तो बताओ, हदीस कौन बताएगा ये तो बताओ, कुरान और हदीस को कौन समझाएगा? तुम्हें तो पढ़ना नहीं आता है, कुरान और हदीस का माना नहीं आता है, तर्जमा नहीं आता है, तफसीर नहीं आती है, तो तुम्हें कौन बताएगा कि हदीस इसका माना यह है, ये कुरान इसकी तफसीर ये है, इसका शाइन नज़ूल ये है, इस बारे में नाजिल हुई इसका मतलब ये है, इससे ये मसला निकलता है, ये कौन बताएगा? ये उलुल अम्र बताएंगे। तो अब समझ गए ना कि देखे तीन इताअत का अल्लाह ने हुक्म दिया है, अल्लाह की, रसूल की और उलुल अम्र की इताअत का हुक्म दिया है। अब उलमा ने फरमाया उलुल अम्र से मुराद कौन लोग हैं? उलमा फरमाते उलुल अम्र से मुराद यहाँ पर उलमा और फुकहा हैं, उलमा और फुकहा, फुकहा भी उलमा ही को कहा जाता, उलमा और फुकहा हैं। और इसकी तफसीर में जानते हो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये कौन है? कुरान अजीम के सबसे बड़े मुफस्सिर हैं। उलमा ने लिखा है कि इनकी तफसीर आ गई, हर्फ़ आखिर हो गया, और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास की तफसीर अगर कुरान की कर दे तो इनकी तफसीर को तरजीह दी जाएगी, चूँकि इनको ताजदार कायनात ने खुद दुआ दी थी खास, अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल हिकमता, ए अल्लाह इब्न अब्बास को हिकमत का इल्म अता फरमा, अल्लिमहु तावील तफसीर का इल्म अता फरमा, कुरान का इल्म अता फरमा। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खुद कहते थे, बुखारी शरीफ में रवायत है कि ज़म्मनी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला सदरिही फ़क़ाला अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल हिकमता। इबन अब्बास कहते हैं कि सरकार ने मुझे अपने सीने से लगाया और लगा कर दुआ की, गए अल्लाह इस इबन अब्बास को हिकमत का इल्म अता फरमा, जो तफसीर ये फरमा दे वो फाइनल हो जाएगा।
हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया कि यहाँ पर व उरिल अम्र मिनकुम से मुराद उलमा और फुकहा है। उलमा की इताअत करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, फुकहा की इताअत करने का अल्लाह ने हुक्म दिया है। अब बताओ, हम इमाम आज़म की इताअत करते हैं, बाज इमाम शाफई की इताअत करते हैं, बाज इमाम अहमद बिन हम्बल की इताअत करते हैं, तो ये कौन है? उलमा है ना, तो इनकी इताअत करना दर हकीकत क्या चीज़ है? कुरान पर अमल करना है, अल्लाह के हुक्म पर अमल करना है कि अल्लाह ने हमें उलमा की इताअत करने का, फुकहा की इताअत करने का हुक्म अता फरमाया है। ये बात आप अच्छी तरीके समझ लें। उसके बाद और कौन कौन फरमाते हैं सुने, हजरत इबन अब्बास फरमाते हैं, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला, इमाम मुजाहिद, इमाम अता बिन रबा, इमाम हसन बसरी, इमाम अता बिन साइब, इमाम अबुल आलिया, इमाम कतादा, इमाम ज़हाक, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम इब्ने अबी लैला, ये तमाम बुजुर्गान दीन बल्कि अपने वक्त के ताबई हैं, मुफस्सिर हैं, ये सब फरमाते हैं कि यहाँ पर उलिल अम्र से मुराद जो है उलमा और फुकहा हैं। अल्लाह ने कुरान में उलमा और फुकहा की इताअत करने का हुक्म दिया। अब हम जो इमाम आज़म की इताअत करते हैं, तकलीद करते हैं, तो ये अल्लाह के हुक्म पर अमल करते हैं कि इमाम आज़म सिर्फ आलिम नहीं, आलिमों के सरदार हैं, बहुत बड़े ताबई हैं, मुहद्दिस भी हैं, फ़कीह भी हैं, मुज्तहिद भी हैं, बहुत बड़े आलिम हैं, बहुत बड़े मुत्तकी अल्लाह के वली भी हैं। सारी खूबियाँ इमाम आज़म की ज़ात में जमा थी, हम उनकी इताअत करते हैं, तो उनकी इताअत कुरान अज़ीम पर अमल करना हुआ। उसके बाद अगली आयत सुने, फ़सअलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, सूरह अन्नहल आयत नंबर 43-43। क्या माना हुआ? अल्लाह पाक ने खुद हुक्म दिया कि ऐ लोगो, फ़सअलू अहल ज़िक्र, अहले ज़िक्र से मुराद अहले इल्म से पूछ लो, इन कुंतुम ला तअलमून, अगर तुम्हें इल्म नहीं है, अगर तुम्हें किसी बात का इल्म नहीं है तो किससे पूछना है? इल्म वालों से पूछना है। इल्म वाले कौन होते हैं? उलमा हैं, फुकहा हैं, उनसे पूछना है। अब सवाल ये है कि अल्लाह ताला, अगर जो लोग कहते हैं ना सिर्फ कुरान और हदीस काफ़ी है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हर चीज़ जानता है, कुरान और हदीस हर एक के लिए काफ़ी है और किसी की ज़रूरत नहीं है, तो अल्लाह ताला ये फरमाता, फ़सअलुल कुरान वल हदीस, अगर तुम्हें किसी बात के इल्म नहीं है तो जाओ कुरान और हदीस उठाकर पढ़ लो और वहाँ से मालूम कर लो। अल्लाह ने ये तो नहीं फरमाया ना, अगर तुम्हें किसी चीज़ का इल्म नहीं है तो कुरान पढ़ लो, हदीस पढ़ लो, मालूम हो जाएगा। चूँकि अल्लाह जानता, मेरे बंदों में ना अहल भी लोग होंगे जिन्हें कुरान समझना ही नहीं आता, पढ़ना नहीं आता, तो कुरान और हदीस कैसे पढ़ करके इल्म हासिल करेंगे? अल्लाह ने फरमाया कि जो कुरान और हदीस को जानने वाले लोग आएँ, जाकर उनसे पूछो, अगर तुम उनसे पूछोगे वो जो बताएंगे कुरान और हदीस की रोशनी में, तो हमारे ही हुक्म को बताएंगे, तो ये अल्लाह के हुक्म पर अमल करना हुआ। अब हमें जो बात मालूम नहीं है अहकाम शरीयत में से, हम उसको इमाम आज़म से पूछ लेते हैं, इमाम आज़म से पूछते हैं ना, तो इमाम आज़म से पूछ करके हम तकलीद उनकी करना, इसी का नाम तकलीद है, अमल करना शुरू कर देते हैं। और जब हम अमल करना शुरू कर देते हैं, यही तो तकलीद है, और ये तकलीद अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म पर अमल कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं बताइए ना, अल्लाह के हुक्म पर अमल कर रहे हैं। अल्लाह ने फरमाया है कि जो बातें तुम्हें मालूम नहीं हैं वह क्या करो, अहले इल्म से पूछ लिया करो। मैं आपको वही तो फिर दोबारा ही पूछना चाहता हूँ कि आपको कोई मसला दरपेश आया, आपके घर में आपके अब्बा का मिसाल के तौर पर इंतकाल हो गया, वालिद साहब का, अब अम्मी जान को इद्दत गुजारने, आपको पता नहीं है कब तक इद्दत गुजारेंगे, तो आप क्या करेंगे? कुरान उठाएंगे, एक हदीस उठाएंगे? चूँकि आप जानते हैं हमको कुरान और हदीस तो पढ़ना नहीं आता है, आप सीधे किसी आलिम के पास जाएंगे, हज़रत अम्मी वालिद साहब का इंतकाल हो गया, अब अम्मी को इद्दत में गुजारना है, तो इद्दत के अहकाम क्या हैं, इद्दत की शरायत क्या हैं, कितना दिन गुजारना है, तो मैं आपको बताऊंगा कि अल्लाह ने फरमाया है, वल्लज़ी रयतवफ्फौना मिनकुम वयदरू अज़्वाजन तरब्बसना बिअन्फुसिहिन्न अरबअत अश्हुरिन वअशरा, कुरान ही पढ़ करके बताऊंगा। अल्लाह पाक ने हुक्म दिया है कि जब शोहर का इंतकाल हो जाए, बीवी बेवा हो जाए, तो 4 महीना 10 दिन इद्दत गुजारे। मैंने आपको मसला बता दिया ना, मैंने कुरान की रोशनी में बताया, लेकिन आपने सुन लिया, जा करके अपने अम्मी को कहा इद्दत में बैठ गई, आपने हमसे पूछा नहीं कि हज़रत ये कहाँ लिखा है, चूँकि आपको पता है अगर आप पूछेंगे भी, हम बताएंगे भी, तो भी आप समझ नहीं पाएंगे, आप आवाम हैं, तो आपने मसला सुन करके जा करके अमल करना शुरू कर दिया, तो यही हमारी बात मानी, तो जो दर हकीकत हमारी बात नहीं मानी, हमने जो बात बताई वो अल्लाह उसकी रसूल की बात बताई, तो इनडायरेक्ट बिलवास्ता हमारे ज़रिए से आपने कुरान पर अमल किया है, हदीस पर अमल किया है।
हम तकलीद में यही तो करते हैं, जो बात नहीं पता इमाम आज़म से ले लेते हैं और इमाम आज़म वो हनीफा कुरान और हदीस की रोशनी में मसाइल निकाल करके हमें बताते हैं, तो उनकी बात पर अमल करना दर हकीकत ये कुरान और हदीस पर अमल करना हुआ। इसको लोग कहते हैं शिर्क है, बिदात है, शिर्क है बिदात है, कहते हैं गैर मुकल्लदीन, ये अल्लाह ताला की बात पर अमल करना भी शिर्क हो जाएगा, कुरान पर अमल करना शिर्क हो जाएगा, फिर बताओ तौहीद किसका नाम है, ये तो बताएं। यही तकलीद है जो मैं आपको समझा रहा हूँ, अब समझ रहे हैं ना। अब देखो ना इस आयत करीमा की तफसीर में इमाम कुर्तुबी ने अंजाम ले हकामिल कुरान में क्या लिखा है कि जो मैंने पढ़ा फसअलू अहला ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून, माना याद रखें ऐ लोगो अगर जो बात तुम्हें नहीं पता है अहले इल्म से पूछ लिया करो। इमाम कुर्तुबी लिखते हैं कि यदुल्लु हाजा अला सेहत कौन सवादुल उलमाए वाजिबन व इम्तिसाब फतवाहुम लाजिमन। इमाम कुर्तुबी कहते हैं यह आयत इस बात पर दलालत करती है कि उलमा से पूछना वाजिब है और वो जो फतवा दे उनके फतवे पर अमल करना लाजिम है अवाम के लिए, अवाम के लिए उनके फतवे पर अमल करना लाजिम है, ये भी तकलीद का एक सबूत होता है। उसके बाद अगला चलें, ये सूरह निसा की आयत नंबर 115 है, उसके बाद मैं कुछ हदीस सुनाता हूँ आपको। अल्लाह पाक क्या फरमाता, वयत तबियो गैर सबीदिल मुमिनीन वल्ली मा तवल्ला मुर्सदी जहन्नम वसात मसीरा, फरमाया कि और जो मोमिनीन के राह के अलावा रास्ता इख्तियार करेगा, जो आम मोमिनीन का रास्ता है ना उसके अलावा कोई और रास्ता इख्तियार करेगा, उस रास्ते से हटकर जिस पर तमाम मोमिनीन चलते हैं, उस रास्ते से हटकर जो नया रास्ता इख्तियार करेगा किसी और चीज़ की पैरवी करेगा, तो नुवल्ली मा तवल्ला हम उसको उसी तरफ फेर देंगे जिधर वो गया है, जिधर वो गया है, किधर, जो मोमिनीन का रास्ता है उस रास्ते से हटकर जो दूसरा रास्ता इख्तियार करेगा हम उसको उसी रास्ते पर चलाते रहेंगे, फेर देंगे और ज़िंदगी भर उसी रास्ते पर चलेगा जो मोमिनीन से हटकर रास्ता है, और आखिर में क्या होगा, मनुष्य ही जहन्नम, हम उसको उठा करके जहन्नम में फेंक देंगे, वसात मसीरा, और जहन्नम बहुत बुरा ठिकाना होगा। अब आपसे पूछता हूँ कि आम मोमिनीन का रास्ता क्या है, चैलेंज करता हूँ मैं इस बात का, आम मोमिनीन का रास्ता तमाम उलमा मुहद्दिसीन मुफस्सिरीन औलिया उलमा तमाम बुजुर्गान दीन का रास्ता तकलीद का रास्ता है। मैंने बताया कि मुहद्दिसीन बड़े बड़े इनका रास्ता क्या है, तकलीद का रास्ता है। तो अब तकलीद का रास्ता इमाम बुखारी का जिसका हवाला देते हैं, खुद इमाम शाफई के मुकल्लिद थे, तमाम मुहद्दिसीन उलमा सारे मोमिनीन का रास्ता तकलीद का रास्ता है। अब अल्लाह क्या फरमाता, जो सारे मोमिनीन के रास्ते को छोड़कर अलग राह निकालेगा, ये जो गैर मुकल्लदीन है यही तो करते हैं, सारे उम्मत का रास्ता तकलीद का रास्ता, इस रास्ते को छोड़कर अलग रास्ता निकाला, नहीं हम तकलीद नहीं करेंगे, गैर मुकल्लदियत का रास्ता निकाला, नहीं हम तकलीद नहीं करेंगे। तो अल्लाह क्या फरमाता है, नुवल्ली मा तवल्ला, वो जो हटकर नया रास्ता इख्तियार किया है हम उसको उसी रास्ते पर चलाते रहेंगे जिंदगी भर, वो गलत रास्ते पर चलता रहेगा, फिर क्या होगा, जब मरेगा ना मनुष्य ही जहन्नम, अल्लाह फरमाता हम उसको जहन्नम में फेंक देंगे, जहन्नम में फेंक देंगे। तो इससे भी क्या पता चला कि मोमिनीन का जो रास्ता है ना उसी पर रहो, वही रास्ता सच्चा है, वही रास्ता दुरुस्त है, और उसी रास्ते पर कायम रहो। उसके बाद अगली आयत एक और सुन ले, कुरान अजीम में फरमाया वत्तबि सबील मन अनाब इलैया, अल्लाह पाक फरमाता कि और चलो उस रास्ते पर, उनके रास्ते पर जो मेरी तरफ रुजू करते हैं, रुजू करने मेरी तरफ झुकते हैं, जो मुझे याद करते हैं, मेरा जिक्र करते हैं, मुझसे मोहब्बत करते हैं, अल्लाह फरमाता है जो मेरी तरफ रुजू करते हैं उनके रास्ते पर चलो। अल्लाह ने हमें उनके रास्ते पर चलने का हुक्म दिया, वो कौन लोग हैं, वो औलिया किराम हैं, जो अल्लाह की तरफ रुजू करते कौन लोग हैं, वो उलमाए दीन हैं, वो कौन है, मुफस्सिरीन हैं, मोमिनीन हैं, सालिहीन हैं, और अल्लाह फरमाता है जो मेरी तरफ झुकते हैं रुजू करते हैं वो औलिया की जमात है, सालिहीन की जमात है, सूफिया की जमात है, उलमा की जमात है, मुफस्सिरीन की जमात है, मुहद्दिसीन की जमात है, ये अल्लाह की तरफ झुकते हैं। अल्लाह ने फरमाया फिर तुम्हें भी चाहिए कि तुम इन्हीं के रास्ता इख्तियार करो, वह तबीय इन्हीं के रास्ते इख्तियार करो। तो बताओ इनका रास्ता कौन इख्तियार करता है, अहले सुन्नत ने इख्तियार किया हुआ है कि गैर मुकल्लद ने इख्तियार किया है, आप खुद फैसला करें। गैर मुकल्लद तो कहते हैं कि नहीं ये रास्ता हम नहीं इख्तियार करेंगे, और अहले सुन्नत कहते हैं कि हम वही रास्ता इख्तियार करेंगे, सिरातल्लज़ीना अनअमता अलैहिम,
अल्लाह ने इन्हीं लोगों पर इनाम किया है, हम रोज़ाना दुआ करते हैं नमाज में कि अल्लाह इनके रास्ते पर चला जिन पर तूने इनाम किया, और तमाम सालिहीन मोमिनीन पर अल्लाह ने इनाम किया, और इन सब का रास्ता तकलीद का रास्ता है, ये सब के सब मुकल्लिद थे, और इन्हीं के रास्ते पर चलने की हम दुआ भी करते हैं और अल्लाह हुक्म भी देता है कि इन्हीं के रास्ते पर चलो जो मेरी इत्तबा और जो मेरी तरफ रुजू करते हैं, और वो तमाम मुकल्लदीन मोमिनीन का रास्ता है, तो जो इनके रास्ते पर चलेगा भाई अल्लाह के हुक्म पर अमल करने वाला होगा, और जो इनके रास्ते से हटेगा नहीं नहीं हम इमाम बुखारी के रास्ते पर नहीं चलेंगे, मुहद्दिसीन के रास्ते पर नहीं चलेंगे, औलिया के रास्ते पर नहीं चलेंगे, सालेहीन के रास्ते पर नहीं चलेंगे, तो गोया कि वो अल्लाह के हुक्म की खिलाफ वर्जी कर रहा है, वह अल्लाह के हुक्म के खिलाफ वर्जी कर रहा है, गलत रास्ता इख्तियार कर रहा है, और कुरान ने वही फरमाया नुवल्ली मा तवल्ला, अगर वो रास्ता मोमिनीन के सिवा और इख्तियार करेगा हम उधर उसको फेर देंगे, उसे तौफीक भी नहीं मिलती है कि वापस मोमिनीन के रास्ते पर आए, मनुष्य ही जहन्नम और उसका ठिकाना आखिर में जहन्नम होगा। ये बात याद रखने, कभी धोखा मत खाना किसी के कुरान और हदीस ज़बाने पढ़ने से, दो चार हदीसें याद करके कोई सुनायत कभी मुतासर मत हो जाना, सोचना कि अल्लाह ने हुक्म दिया है कि आम मोमिनीन के सालिहीन के रास्ते पर चलो, ये सोचो मोमिनीन का रास्ता क्या था। खुदा की कसम कोई बंदा गैर मुकल्लिद नहीं हुआ है, तमाम मुहद्दिसीन में एक मुहद्दिस दिखाओ हमें और कहो कि ये गैर मुकल्लिद था, कोई नहीं हुआ है, सब के सब मुकल्लिद थे, तमाम मुफस्सिर एक मुफस्सिर हमें दिखाओ जो मतलब गैर मुकल्लिद हो, एक अल्लाह का वली दिखाओ जो गैर मुकल्लिद हो, मेरे गौसे आदम से बड़ा कौन वली है, कयामत तक के औलिया आएंगे सबके सरदार है, गौसे पाक हम्बली मसलक थे, इमाम अहमद बिन हम्बल की पैरवी किया करते थे, हालांकि गौसे पाक को किसी की तकलीद करने की जरूरत ही ना थी, आपको अल्लाह ने वो बातिनी कमाल अता फरमाया था, आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए, आंख यहाँ बंद करते आयशा आज़म नजर आता था उनको, ये कमाल इल्म था गौसे पाक का, जो माँ के पेट से हाफिज़े कुरान होकर पैदा हुआ हो उसको तकलीद की जरूरत क्या थी, जो कुरान और सुन्नत की गहराई को सबसे ज्यादा जानने वाला हो, जिसकी बातनी निगाहों का फैज ये था, आलम ये था, उसे तकलीद की जरूरत तो ना थी, लेकिन उन्होंने भी इमाम अहमद बिन हम्बल की तकलीद की है, क्योंकि वो जानते थे अल्लाह ने हुक्म दिया है आम मोमिनीन का रास्ता यही दुरुस्त रास्ता है, इसी रास्ते पर चलना है। अब बताओ जो इस रास्ते से हटेगा वो किधर जाएगा, वो जाएगा वरुस्ती ही जहन्नम, जहन्नम में जाएगा। अगला देखें, अब हदीस पाक आपको सुनाता हूँ मैं, जो फरमाक वत्तबे सबील अमन अनाब अलैया, जो मेरी तरफ रुजू करते हैं उनके रास्ते पर चलो तो इत्तबा करो। अब मेरे आकाए करीम ने क्या फरमाया, यह है मिश्कातुल मसाबी हदीस शरीफ की बड़ी मोतबर किताब है, किताबुल ईमान बाबुल एहतसाम बिसुन्ना बिल किताब सुन्ना, हुजूर नबी करीम सलाम निशा फरमाते हैं कि इत्तबिउस सवादल आज़म, आकाए करीम फरमाते हैं कि सबसे बड़े गिरोह की पैरवी करो, इत्तबिऊ, अभी मैंने कुरान भी पढ़ा वत्तबे, अल्लाह भी फरमाता इत्तबा करो, पैरवी करो, जिसको हम तकलीद से ताबीर करते हैं, वत्तबिऊ सरकार ने फरमाया इत्तबा करो किसकी, अस्सवादल आज़म, जो सबसे बड़ा गिरोह है, सबसे बड़ी जमात की पैरवी करो। सबसे बड़ी जमात तो सहाबा की जमात है, ताबीन की जमात है, औलिया की जमात है, मोमिनीन सालिहीन की जमात है, यानी मेरे आका अलैहिस्सलाम वो बड़ी जमात जो अहले हक, जो हक पर कायम हो, अहले हक की जमात को सवादे आज़म आका फरमा रहे, अहले हक की जमात की पैरवी करने का हुक्म आका करीम ने दिया है, जो सबसे बड़ी जमात सबसे बड़ी गिरोह है वह अहले सुन्नत अहले हक की जमात है, और उसकी पैरवी करने का हुक्म दिया है, और अहले हक की जमात की तमाम अफराद ये मुकल्लिद हैं, ये मुकल्लिद हैं, तकलीद करने वाले हैं। तो गोया के हुजूर ये फरमा रहे हैं कि जो मुकल्लिद हैं तकलीद करने वाले हैं अहले हक में हैं, तुम इनकी पैरवी करो, इनकी इत्तबा करो, फइन्नहु मन शज्जा शुज्जा फिन्नार, इसलिए कि जो इस जमात से अलहदा हुआ अलग हुआ वो जहन्नम में अलहदा ढकेल दिया जाएगा, फेंक दिया जाएगा, जो सवादे आज़म से अलग हुआ जुदा हुआ वो सवादे, जो सवादे आज़म से जुदा हुआ आका फरमाते शुज्जा फिन्नार, वो जहन्नम में तनहा फेंका जाएगा, यानी अलहदा फेंका जाएगा। अब आप बताओ कि सवादे आज़म कौन है, औलिया कि जमात से वाद आज़म है, सहाबा की जमात से वाद आज़म है, मुफस्सरीन की जमात से वाद आज़म है, मुहद्दिसीन की जमात से वाद आज़म है, अहले सुन्नत मोमिनीन की जमात, सालिहीन की जमात से वाद आज़म है। तो जो इस जमा और इन सब का तरीका तकलीद का रास्ता था, इन सब का रास्ता कौन सा था, तकलीद का रास्ता था, और जो इस रास्ते से फिर गया
आका फरमाते मन शज्जा, जो इस रास्ते से जुदा हो गया, शुज्जा फिर नार, वो जहन्नम में भी ढकेल दिया जाएगा। तो जिस सवाद आजम की पैरवी करने का हुक्म आका ने दिया, सुन्नियों तुम्हें मुबारक हो, तुम उस रास्ते पर कायम हो, और मैं तुम्हें ताकीद करता हूँ और अपने नस्लों को ताकीद करके जाना, इसी अहले सुन्नत सवाद आजम पर चलने की जो आका इरशाद फरमा रहे, इसी रास्ते पर हमेशा कायम रहना। धोखे में आ ना जाए कहीं, फिक्र आ गई, आकाए कायनात लिबास बशर में, हुजूर की जाहिरी सूरत देखकर ये मत कहना कि हुजूर बशर ही है ना, चमकता जो नजर आए वो सब सोना नहीं होता, नजा जाहिर परस्ती पर अगर कुछ अकलो दानिश है, चमकता जो नजर आए वो सब सोना नहीं होता, ये मत देखना कि हदीस फरा पर हदीस पढ़ा, जिल नंबर, पेज नंबर, आयत नंबर, हदीस नंबर, ना। ऐसे फितने क्यामत तक आते रहेंगे, कितने आकर के फना हो गए, आएंगे फना होते रहेंगे, ना। तुम अपना रास्ता औलिया सालहीन कहा उसी पर कायम रहना। और हमारे हक्कानियत की सबसे बड़ी दलील अहले सुन्नत की हक्कानियत की, इस जमात में कसरत के साथ औलिया अल्लाह मौजूद है, इसके अलावा और किसी जमात में हमको अल्लाह का वली एक दिखाओ, गैर मुकद्दिद में जो बनाम अहले हदीस एक अल्लाह का वली बताओ ना, कि अल्लाह का वली एक बताओ, सिरात अल्लज़ीन अनअमता अलैहिम, जो रास्ता हम पढ़ते हैं दुआ करते हैं, एक बताओ ना। सबसे बड़ी हक्कानियत की दलील अहले सुन्नत में क्या है, अल्लाह के औलिया हैं, सालहीन हैं, और किसी जमात में अल्लाह का वली होता नहीं है। होगा कैसे, जब हक होगा, अल्लाह का वली हक के साथ होता है, बातिल के साथ नहीं होता, ना हक के साथ नहीं होता, समझ रहे ना। तो ये कुरान अजीम भी आपने सुन लिया और हदीस पाक, और एक हदीस और सुन ले, मिशकात शरीफ किताबुल अमारात वल कज़ा, जो लोग तकलीद से इनकार करते हैं सुनो उनके बारे में हदीस पाक में हुज़ूर ने क्या फरमाया, फरमाया मम माता, मैं हदीस सुना रहा हूँ, घर की बात नहीं, और देख ले हवाला भी दे रहा हूँ इसलिए ताकि आपको अच्छी तरह जहन नशीन हो जाए। मिशकातुल मसाबी मोतबर किताब है, कोई मतलब इस किताब में सियाही सित्ता की हदीसें लिखी हैं, बुखारी की हदीस, मुस्लिम की हदीस, दीगर कुतुब सियाह की हदीसें मौजूद हैं। हदीस पाक मेरे आका फरमाते मम माता वलैसा फी उनुकही बैअतुन माता मैततन जाहिलियतन, जो शख्स मर गया इस हाल में मरा, उसके गर्दन में कोई बयात ना थी, यानी किसी के बयात उसने नहीं किया था, बगैर बयात के मर गया, वो जाहिलियत की मौत मर गया, वो जाहिलियत की मौत मर गया। अब उलमा ने फरमाया कि बयात से मुराद क्या है, इसमें इमाम की बयात, जो हम इमाम आजम की बयात करते हैं, बयात माने तकलीद करते हैं, पैरवी करते हैं ना, उनको अपना इमाम मानते हैं ना, इमाम की बयात भी शामिल है, यह यानी तकलीद, और बयात औलिया जो हम मुर्शिद कामिल से बयात करते हैं ये भी शामिल है इसमें, औलिया की बयात ये भी शामिल है। अगर सिर्फ बयात सुल्तान, अगर कोई कहे नहीं इससे बादशाह इस्लामी जो है ना, सुल्तान इस्लाम, उसकी बयात मुराद है, तो बताओ फी जमाना दुनिया में कौन सा बादशाह इस्लाम है, कोई नहीं, पूरी दुनिया में इस्लामी बादशाह ना इस्लामी हुकूमत है, तो फिर जमाना मुसलमान किसके बयात कर रहे हैं, किसी की बयात में नहीं है, तो जो किसी की बयात में ना हो तो कहाँ जाएगा, आका फरमाते हो जाहिलियत की मौत मरेगा। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुकल्लिद बन करके इमाम आजम की भी बयात में हैं, है? इमाम आजम की बयात में हैं, और हम मुरीद बन करके सरकार गौसे आजम की बयात में हैं, लिहाजा हम जाहिलियत की मौत नहीं मरेंगे। जो नहीं है उन्हें रोना चाहिए कि न गौसे आजम की जो है ना सूफियाना जो तसव्वुफ की तरीक है, राह तरीकत है, न उस बयात में है, गौसे आजम की बयात में है, और जो राह क्या कहते हैं कि शरीयत है, इमाम आजम का रास्ता, उस उनका उनको इमाम ना मान करके वो इमाम आजम की बयात नहीं है, तो हदीस पाक में आका ने फरमाया कि वो जाहिलियत की मौत मरेगा। ये वईदें आप याद रखें। उसके बाद फिर मैंने आपको तकलीद का माना समझा, अब एक बात और समझाएं कि हम पर जो एतराज़ करते हैं, क्या सहाबे कराम तकलीद किया करते थे, सहाबे कराम किसके मुकल्लिद, उस वक़्त तो हनफी शामिल, याद रखना कि तकलीद का सिलसिला बाज़ाबता वो तीसरी सदी हिजरी में 200 बरस के बाद वजूद में आया, बाज़ाबता, वरना जुज़वी तौर पर इंफ़रादी तौर पर सहाबा भी एक दूसरे की तकलीद किया करते थे। अब मैं आपको समझाता हूँ, समझ ले, कोई सवाल करे तो बता देना, हाँ हाँ सहाबा मुकल्लिद थे, इमाम आजम के नहीं, इमाम आजम से जो बड़े थे ना, जो बड़े थे सहाबा, किबार सहाबा, उनकी तकलीद किया करते थे, आकाम शरीयत में उनकी पैरवी किया करते थे। अब देखें कि सहाबे कराम में दो तरह के लोग थे, एक वो सहाबा में से थे अफराद थे कि जिनके पास कसीर इल्म था, जिनके पास कसीर इल्म था, जो मुज्तहिद थे, मुज्तहिद यानी अपने दर्जे के बड़े आलिम थे,
जिनको कुरान और सुन्नत में मसाइल निकाल ना आता था, बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े मुज्तहिद थे, फकीह थे, बहुत बड़े आलिम थे, कुछ लोग वो थे सहाबा में, और कुछ सहाबा वो थे जो आलिम नहीं थे। बहुत सारे सहाबा जो गांव के रहने वाले थे, बस हुजूर का पर कलमा पढ़ लिया और हुजूर को दीदार कर लिया, सहाबी तो बन गए। वैसे तो सरकार के सहाबा की तादाद 1 लाख से ज़ायद है, किसी ने कहा 1,20,000 है, किसी ने कहा 1,44,000 है, किसी ने कहा 1,00,000 जो है ना 10,000 है, 14,000 है, बहरहाल 1 लाख से ज़ायद थे। तमाम सहाबा आलिम ना थे, बाद वो जिन्होंने सरकार को सिर्फ एक बार देखा फौरन इंतकाल कर गए, वो भी सहाबी थे लेकिन आलिम नहीं बने। तो बाद सहाबे कराम में दो तरह के लोग थे, एक वो सहाबा थे जो अपने वक्त के मुज्तहिद थे, इस्तेहाद के मनसब पर फाइज थे, दूसरे वो सहाबा थे जो आलिम नहीं थे, इस्तेहाद के मनसब पर फाइज नहीं थे। अब जो सहाबा आलिम नहीं थे उनको मस्ता दरपेश आता, वो अहकाम शरीयत पर कैसे अमल करते, जिनको कुरान और हदीस को समझना नहीं आता था, जिन सहाबे कराम को जो आराबी सहाबा थे, गांव के रहने वाले बद्दू थे, अब वो उनको अहकाम शरीयत पर तो अमल करते थे, बेअमल तो नहीं थे, लेकिन उनको कोई मसला दरपेश आता तो वो क्या किया करते थे, कुरान और हदीस से निकाल नहीं सकते थे, उनके पास इतना इल्म ना था, तो वो क्या किया करते थे, जो बड़े इल्म वाले सहाबा थे, मुज्तहिद सहाबा थे, फिर उनसे मसला पूछ करके उस पर अमल किया करते थे, इसी को तकलीद कहते हैं। जैसे आज के दौर में है ना, जो अवामुन नास हैं, जिनको कुरान और हदीस पढ़ना नहीं आता, उनको मसला दरपेश होता है अहकाम शरीयत के ताल्लुक से, तो क्या करते हैं, वो अपने आलिम से पूछकर उस पर अमल करते हैं। वैसे सहाबा में, वैसे सहाबा इकराम में 7 अफराद ऐसे थे ना जो मनसब इस्तेहाद पर फाइज थे, बड़े मनसब पर फाइज थे, मुज्तहिद थे। 7 अफराद में से हजरत उमर फारूक आजम थे, हजरत अब्दुल्ला, और भी 10 तक की तादाद उलमा ने लिखा, कौन क्या, सैयदा आयशा सिद्दीका थी, हजरत इब्न अब्बास, इब्न उमर, हजरत माज बिन जबल, जैद बिन साबित, ये बड़े अजिल्ला साहबे कराम थे जो इस्तेहाद मनसब पर फाइज थे। बल्कि हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये शोबा जात तकसीम कर रखा था और कहा था, लोगों अगर तुम्हें किरात का मसला पूछना है उबै बिन काब से पूछो, अगर तुम्हें क्या कहते हैं फिका का मसला पूछना है हजरत जैद बिन साबित से पूछो, अब्दुल्ला बिन अब्बास से पूछो, वरासत का मामला पूछना है माज बिन जबल से पूछो या जैद बिन साबित से पूछो। इस तरह हजरत उमर ने क्या किया था, शोबा जात बांट रखे थे, इस किस्म का मसला है इनसे पूछो। उस वक्त तो किसी ने नहीं कहा कि उमर हमारे पास कुरान भी है हदीस भी है, आप हमें कुरान और हदीस को छोड़ करके इन सहाबा के पास क्यों भेजते हो, ये कहो ना कुरान और हदीस पर नजर करो, कुरान हदीस तुम्हारे पास है उसकी तरफ दावत दो, किसी ने नहीं कहा, क्योंकि तमाम सहाबा भी जानते थे और भेजने वाले हजरत उमर भी जानते थे, इन लोगों के पास जा करके मसला पूछेंगे तो दर हकीकत कुरान और हदीस की तशरीह यही करके इनको बताएंगे, और इन्हीं को मालूम है, इनके पास भेजना और इनके फतवे पर अमल करना दर हकीकत ये कुरान और हदीस पर ही अमल करना है, अलग रास्ता नहीं है। जिस तरह आज आप किसी अच्छे आलिम से पूछेंगे वो शरीयत का हुक्म बताएगा, घर की बात नहीं बताएगा, घर की बात नहीं, अल्लाह उसकी रसूल का हुक्म बताएगा, कुरान और सुन्नत की रोशनी बताएगा, तो आप हमारी बात पर अमल कर रहे हैं, हमारी बात पर नहीं कुरान और हदीस पर अमल कर रहे हैं, तो तकलीद, ये इसको तकलीद कहते हैं। तो तकलीद करना, जो मुकल्लदीन उलमा की मुज्तहिदीन की तकलीद करते हैं, दर हकीकत वो उनकी बात पर अमल करते हुए जो है ना कुरान और सुन्नत पर ही अमल करते हैं। और सहाबे कराम में तकलीद शख्सी कहते हैं, फिर किसी एक फर्द की तकलीद क्यों करते हो, सहाबा में भी था। हदीस पाक सुनो, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, सही बुखारी, किताबुल हज बाबु इज़ा हाजत अलमरातु बादा मा अफाजत, हजरत इकरमा रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि अन अहले मदीनते सअलु इब्ने अब्बास अन इमरातिन ताफत सुम हाजत قال لهم تنفروا قالوا لا ناخذ بقولك وندعو بقول زيد। अब मसला ये मैंने हदीस सुना दी, इसका मफहूम सुनाता हूँ कि एक मसला पेश आया सहाबा में कि एक औरत हज करने के लिए गई, तो उसने क्या किया कि जो फ़र्ज हज का जो तवाफ़ होता है ना, तवाफ़ इफाज़ा जिसको बोलते हैं, तवाफ़ ज़ियारत भी बोलते हैं, उसने कर लिया। अब एक होता आखिर में हाजी के लिए जब घर आने लगे ना, तवाफ़ रुख्सत होता है, तवाफ़ विदा भी कहते हैं, वो करना वाजिब होता है। अब क्या कहते हैं कि सवाल हुआ हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास के पास, सवाल किया अहले मदीना ने कि एक औरत हज करने गई और उसने तवाफ़ हिफाजत तो कर लिया है, तवाफ़ ज़ियारत जो हज का रुकन है, अब लेकिन तवाफ़ विदा नहीं कर पाई, उसको हैज़ आ गया,
नापाकी के आलम आ गए, अब उसको काफिला के साथ आना है, क्या वो बगैर तवाफ़ रुसत किए भी आ सकती है या नहीं? किससे मसला पूछ रहे हैं? हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से। कुरान हदीस नहीं उठा रहे, कुरान भी हदीस उनके पास मौजूद है, अहले मदीना का अमल बता रहा हूँ, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास ने जवाब दिया कि तनफिरू, वो औरत जा सकती है, तवाफ़ विदा करने की ज़रूरत उसको नहीं है, वो बगैर तवाफ़ विदा किए हुए जा सकती है। उसके बाद वही अहले मदीना जो मदीना के मुफ्ती थे जैद बिन साबित, उनके पास आए और कहने लगे कि आप इस मसले में क्या बताते हैं कि औरत जो है ना जा सकती है बगैर तवाफ़ रुसत किए हुए? आपने फरमाया कि ला तनफिरू, वो नहीं जा सकती, उसको रुकना पड़ेगा, तवाफ़ रुसत करेगी तो ही जाएगी। अब दो मसला हो गया ना, सहाबा में इख्तलाफ था, हदीस सुना रहा हूँ आपको, बुखारी शरीफ किताबुल अद पढ़ करके देख लें, अब किस पर अमल होगा? तो अहले मदीना ने कहा हजरत इबन अब्बास से, कहे इबन अब्बास ला नअखुज़ बिकौलिका, हम तुम्हारे फतवे पर अमल नहीं करेंगे, हम तुम्हारे फतवे पर अमल नहीं करेंगे, माना दाउ कौल ज़ैदिन, हम अहले मदीना हैं, हम जैद बिन साबित के फतवे पर अमल करेंगे, तुम्हारे बात नहीं मानेंगे। हम ये तो कहते हैं ना, तुम कहते हो यार जब शरीयत का मसला सब बताते हैं तो तुम हनफी हो तो शाफी की बात क्यों नहीं मानते हो, शाफी हो तो हनफी की बात क्यों नहीं मानते हो? वही बता रहे हैं ना आपको, सहाबा में ये था तकलीद शख्सी, बल्कि हजरत उमर फारूक आजम ने जो शोबा जात तकसीम किए थे और फिर सरकार के दौर से भी बाज़ सहाबा जो मुफ्ती साहबा थे फतवा देते थे, मुस्तहिद थे, बाज़ कूफा गए, वहाँ गए काजी बने, बसरा गए वहाँ के काजी बने, उसके बाद मदीना में कोई रहे, कोई मक्का गए, कोई शाम गए, हर हर इलाके में गए और वहाँ के लोग उनसे मसला पूछ कर उनकी तकलीद किया करते थे और उनसे फतवा पूछ कर उस पर अमल किया करते थे। वो सहाबा का दौर था, खैरुल कुरून था। तो ये तरीक़े तकलीद तो दौरे सहाबा से जारी है और आज तक जारी है और क़यामत तक जारी रहे। मैंने बताया ना कि जो इस रास्ते को छोड़कर वैर सबीदिन, इस रास्ते को छोड़कर अलग रास्ता इख्तियार करेगा, मैंने आपको कुरान सुना करके रख दिया कि अल्लाह ताला उसको उधर फेर देगा और उसका ठिकाना फिर वो जहन्नम में जाएगा। समझ रहे ना, ये हदीस पाक आपको याद रखें कि ये तरीका तो सहाबे कराम के दौर से चला आ रहा है। अब दूसरी बात, एक अहम बात में बतानी है कि तकलीद किन चीज़ों में की जाएगी और किन चीज़ों में नहीं। देखें, शरीयत के अहकाम तीन तरह के होते हैं, आप जल्दी सुन लें, वक्त पूरा होने वाला है। शरीयत के अहकाम तीन तरह के होते हैं। पहला है अकायद, अकायद जानते हैं, अल्लाह को एक मानना, उसके रसूल को पर ईमान लाना, फरिश्तों पर, किताबों पर, इसको अकायद से ताल्लुक़ रखते हैं, जो हमारा दर्स भी चल रहा है दर्स अकायद के नाम से। अकायद में किसी की तकलीद करना जायज़ नहीं है, ये बात याद रखना। हमें आपको ये बताना कि तकलीद किन चीज़ों में होती है, किन अहकाम में। तो शरीयत के अहकाम तीन तरह से, पहला अकायद है, अकायद में किसी की तकलीद करना जायज़ नहीं है। अगर कोई हमसे पूछे कि बताओ तुम अल्लाह को एक मानते हो तो क्या इमाम आज़म के कहने से मानते हो? हम कहेंगे नहीं भाई, हम तो अल्लाह ताला को दलाल से मानते हैं कि अल्लाह एक हाई है, देखो ना आसमान ज़मीन ये सब अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ हैं, इसको देख करके हर कोई जान जाएगा कि अल्लाह एक है। हम दलाइल तौहीद रिसालत से अल्लाह को मानते हैं, इसमें किसी की तकलीद करना जायज़ नहीं है। दूसरे किस्म के हकाम वो हैं जो वजाहत के साथ, सराहत के साथ कुरान और हदीस में लिखे हैं, मजकूर हैं, जिसमें किसी तावील की तशरीह करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे मसलन पांचों नमाज़ें फ़र्ज हैं, कुरान में हदीस में है ना, पांचों नमाजों के रकातें हदीस में हैं, रोज़ा फ़र्ज है, हज फ़र्ज है, तो वजाहत के साथ जो कुरान और हदीस में मसाइल जिक्र किए गए उसमें भी तकलीद नहीं की जाती है। वो तो खुद हम कुरान, मतलब वो तो खुद वाज़े हैं ना, उसमें तकलीद नहीं, उसको तो रब ने फरमा दिया है कि नमाज फ़र्ज़ है, इसलिए हम नमाज को फ़र्ज़ नहीं मानते, हमारे इमाम ने फरमाया नहीं, बल्कि नमाज को हम इसलिए फ़र्ज़ मानते हैं हमारे रब ने फ़र्ज़ कर दिया है। ये बात हमको पता है, हर मुसलमान जानता है, रोज़ा को फ़र्ज़ इसलिए जानते हैं कि रब ने रोज़ा फ़र्ज़ कर दिया है, हज को फ़र्ज़ इसलिए जानते हैं कि हज रब ने फ़र्ज़ किया है। तो वो अहकाम जो कुरान और हदीस में वाज़ह तौर पर लिखे हैं सराहत के साथ, वजाहत के साथ, इन अहकाम में भी तकलीद नहीं होती है। अब तीसरा वो हकाम हैं शरीयत में कि जो कुरान और हदीस में तो हैं लेकिन वजाहत के साथ नहीं है, वजाहत बल्कि वहाँ से कुरान और हदीस की रोशनी में अपने कयास से मसाइल निकालना पड़ता है, उन अहकाम में तकलीद करना आम लोगों पर वाजिब है जो मुस्तहिद ना हो। वो कौन से हकाम हैं? मस्तन मैं आपको बताता हूँ। जो कुरान और हदीस में तो हर इल्म है, तमाम उलूम की खजाना कुरान और हदीस है, लेकिन वजाहत के साथ उसका इल्म नहीं है। मस्तन कुरान फरमाया कि शराब हराम है, हदीस में शराब हराम है, लेकिन अल्कोहल,
अल्कोहल के बारे में तो कुरान हदीस खामोश है, उसमें जिक्र नहीं है वजाहत के साथ में। इसी तरीके से आप देखें कि जो आज मस्जिदों में मिंबर बनते हैं, मेहराब बनते हैं ना, हर मस्जिद में बनता है। पूछो ना किस हदीस में लिखा है मिंबर बनाना मस्जिद में जायज़ है, मेहराब बनाना मस्जिद में जायज़ है। किस वो मिंबर नहीं बल्कि वो मीनारा और मेहराब, ये दो चीज़। मिंबर तो दौर रिसालत से है, वो तो दुरुस्त है, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ मेहराब और मीनारा मस्जिद में हर कोई बनाता है, किस हदीस में लिखा, कई वजाहत नहीं मौजूद है। आज ज़माना तरक्की याफ्ता है, चलती ट्रेन में नमाज, अब हम सफ़र करें नमाज तो पढ़ना है, वक्त आ गया असर का, मगरिब का, बाज़ औक़ात ट्रेनें 4-4 घंटा चलती रहती, रुकती नहीं हैं। अब नमाज असर कज़ा हो जाएगी, मगरिब कज़ा हो जाएगी, चलती ट्रेन में नमाज पढ़ना कैसा है? इंजेक्शन लगाने से रोज़ा टूट जाएगा कि नहीं टूटेगा? बीड़ी सिगरेट पीने से रोज़ा टूटता है नहीं टूटेगा? बताओ क्या ये मसाइल सराहत के साथ कुरान हदीस में है? नहीं है। अभी गैर मुकल्लिदीन को ज़रूरत पड़ती है ना, पड़ेगी ना, कि भाई पेट में दर्द हो गया, बुखार आ गया, रोज़ा से है, अब दवा तो खा नहीं सकते, तो पता कुछ खाएंगे तो रोज़ा टूट जाएगा, ये तो कुरान हदीस में है, लेकिन अब इंजेक्शन लेना है तो पहले मसला पूछना पड़ेगा। तो बताओ कौन बंदा निकालेगा कुरान हदीस से, कैसे मालूम पड़ेगा ये जायज़ है कि नहीं जायज़ है? तो ये जो मसाइल वजाहत के साथ कुरान हदीस में नहीं है, नहीं है कुरान हदीस में, उन अहकाम में हम अइमा अरबा की पैरवी करते हैं, चूँकि उन्होंने कुरान हदीस की रोशनी में गौर फिक्र करके नए नए जो मसाइल पैदा हो रहे हैं जिनका वजाहत के साथ कुरान हदीस में जिक्र नहीं है, उसको उम्मत के सामने बयान किया और उन्हीं अहकाम में हम तकलीद करते हैं, इसलिए उनके मुकल्लिद कहलाते हैं। और इनकी तकलीद करना दर हकीकत कुरान हदीस के अहकाम पर अमल करना, ये कोई नई चीज़ नहीं है, कोई अलग चीज़ नहीं है, चूँकि अल्लाह ने खुद हुक्म दिया है अगर तुम्हें इल्म ना हो फसअलू अहले ज़िक्र, इल्म वालों से पूछ लिया करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अत्तीउल्लाह व अत्तीउर रसूल व उलिल अम्री मिनकुम, ऐ ईमान वालों अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो, साथ साथ उलमा और फुकहा की इताअत किया करो, इनकी बात माना करो अहकाम शरीयत में। तो हम इनके पास जाना दर हकीकत अल्लाह के हुक्म के मुताबिक ही अमल करना कहलाता है। अब आप बताएं हमको, जो कहते हैं हमारे लिए सिर्फ कुरान हदीस काफ़ी है, उनको पूछो भाई, उनको पूछो कि तुमने मस्जिद में इतनी आलीशान मस्जिद बनाई है, कौन सी हदीस में लिखा है इतनी आलीशान मस्जिद तुम एसी वाला बनाओ? मस्जिद में एसी लगाना जायज़ है, हदीस दिखाओ। मस्जिद में मेहराब बनाना जायज़ है, हदीस दिखाओ। तुम मस्जिद में मीनार बनाना जायज़ है, हदीस दिखाओ। तुम मेज से नमाज पढ़ते हो, खुतबा देते हो, तकरीर करते हो, हदीस दिखाओ, किस हदीस में लिखा हुआ ये बताओ। इंजेक्शन लगाने से रोज़ा टूट जाएगा, हदीस बताओ। चलते ट्रेन पर नमाज जायज़ है, हदीस बताओ। कहाँ से लाएगा हदीस, किसके पास जाएगा, बोले ना, कौन बताएगा? ये भी जो है ना तकलीद करते हैं, गैर मुकल्लिदीन बना मैले हदीस तकलीद करते हैं, लेकिन हमको शिर्क का इल्ज़ाम हम पर लगाते हैं। तकलीद करते हैं किसकी? अपने इमाम की। अपने इमाम की भी कहते हैं, अपने मौलवियों की तकलीद करते हैं। इंजेक्शन लगाने का मसला पेश आया, जो नए मसाइल हैं, अब ये पेश आया किसी गैर मुकल्लिद कहने वाला, तो क्या वो कुरान हदीस आकर के ढूँढेगा कि देखे तो इंजेक्शन का मसला कहाँ लिखा हुआ है? ढूंढेगा नहीं, वो भागा भागा जाएगा अपने इमाम के पास, मौलवी के पास, हजरत ये मसला पेश आया, अब बताएं कि हमको इंजेक्शन लगवाना है, रोज़ा भी बचाना है, तो टूटेगा कि नहीं टूटेगा? तो वो मौलवी जो फतवा देगा हाँ हाँ नहीं टूटेगा, या जो फतवा देता हो टूट जाएगा, तो फिर जाकर के उस पर अमल करेगा तो तकलीद हुई कि नहीं हुई? अरे हम इमाम आज़म की तकलीद करते हैं, तुम अपने मौलवी की तकलीद करते हो, फ़र्क क्या रहा है? फ़र्क क्या रहा? तकलीद के बगैर चारा किसको है तो बताए ना। ये जो अवाम हैं गैर मुकल्लिदीन, जिनको इस्तिंजा करने का तरीका नहीं मालूम है, हम अहले हदीस हैं। और एक बात और बता दो, धोखा देखें, एक बात बड़ी अहम बात बता रहा हूँ, बड़ी अहम बात बता रहा हूँ, इसको सुने और ये बातें आप याद रखें। ये वो हमसे सवाल करते हैं, हम चुप रहते हैं, फिर अपना अकीदा बताते हम कबूल कर लेते हैं, और हमें सवाल करना नहीं आता है, हम उनको सवाल करके पूछ ले। ये कहते हम अहले हदीस हैं, हमारा मकसद रद्द करना नहीं, हमारा मकसद सही बात तुम्हें बताना ताकि इनके फितने से आप बचो, ये मकसद, इसके अलावा कोई बात नहीं है मकसद, ठीक है ना। ये कहते हैं हम अहले हदीस हैं। अहले हदीस किसे कहते हैं पता है? अहले हदीस कहते हैं, अहले हदीस ये किसी फ़िरके का नाम नहीं, किसी आज लोगों ने इसको फ़िरका बना दिया, फ़िरका किसी जमात का नाम नहीं। अहले हदीस एक मनसब है, एक डिग्री है, एक ओहदा है, एक मनसब का नाम है अहलुल हदीस, जिसको पुराने दौर में मुहद्दिस कहा जाता ना, मुहद्दिस, हदीस का जानने वाला, हदीस की रिवायत करने वाला, हदीस का इल्म रखने वाला, हदीस को बयान करने वाला, हदीस को याद करने वाला, उसी का दूसरा नाम अहलुल हदीस है। इमाम बुखारी हदीस की रिवायत करते थे, लाखों हदीसें उनके सीने में थी, हदीसें याद करते, हदीसें पढ़ते, हदीसों को बयान करते, यानी सारा मशगला उनका हदीस था। उस जमात को यानी मुहद्दिसीन की जमात को अहलुल हदीस कहा जाता है, अहले हदीस।
तो एक मनसब था जिसके पास हदीसों का इल्म हो, हदीसों का जखीरा हो, हदीसें उसको याद हो, लाखों हदीसें याद हो, हदीसों की रिवायत करे, हदीसों का दर्स दे, हदीसों को पढ़े पढ़ाए, हदीसों को लिखे। उस जमात को अहलुल हदीस और मुहद्दिस कहा जाता है, ये किसी फ़िरके का नाम नहीं। तुम कहते हो अहले हदीस हो, चलो हमको बताओ, खड़े हो जाओ, बाहर ना जाओ, नमाज पढ़ते हो रोज़ाना, नमाज पढ़ते हो, सुनो, खड़े हो तो सबसे पहले नीयत करते हो, नीयत की हदीस सुनाओ, चलो अहले हदीस हो ना। अहले हदीस तो किसे कहते हैं, इसके पास लाखों हदीसें जमाओ। अरे इमाम बुखारी अहले हदीस है, इनके पास लाखों हदीसें थी, इमाम मुस्लिम अहले हदीस है, हैं मुहद्दिस जिनको बोलते हैं, ये अहले हदीस नहीं बने हुए कि हम तकलीद नहीं करते। इमाम बुखारी मुकल्लिद भी थे लेकिन अहले हदीस थे, ये तो गैर मुकल्लिद कहते अपने आप को, मुकल्लिद थे इमाम शाफी के, अहले हदीस थे। अहले हदीस किस माना करके कि उनके पास कसरत के साथ हदीसें थी, हदीसों की रिवायत करते थे, लाखों हदीसें उनके सीने में जबानी याद थी, जबानी याद थी। तो तुम सुनाओ, चलो अहले हदीस हो ना, हदीसों को जानने वाले हो, सुनाओ, चलो आप नमाज पढ़ते हो, आप नियत करते हो, नियत वाली हदीस सुनाओ, कहाँ लिखा है। फिर एक बार तकबीर तहरीम में कहते हो, तकबीर तहरीम का हदीस सुनाओ। फिर किरात करते हो, हदीस सुनाओ, कहाँ लिखा किरात करना फ़र्ज है। इसका रुकू करते हो, रुकू वाली हदीस दिखाओ हमको। सज्दा करते हो, सज्दा की हदीस दिखाओ। क्या किरात करते हो, उसकी हदीस दिखाओ। मैं आपको पूछता हूँ, दो चंद सवाल कर ले, दिखा पाएगा कोई गैर मुकल्लिद? ये पान पे बैठने वाला, पान का गले पे बैठने वाला, चाय पीने वाला, खड़े खड़े होकर ये कहता मैं अहले हदीस हूँ, ये तो वही बात हो गई ना। एक बंदा जाहिल खड़ा हो गया, हम बीमार हो गए, कहा मैं डॉक्टर हूँ, खड़ा होता मैं डॉक्टर हूँ, वो जाहिल मुतलक। हमने उसके पूछेंगे, भाई तुम डॉक्टर हो, इंजेक्शन लगाना तुम्हें आता है? हाँ, ये तो नहीं आता है। फिर कैसे डॉक्टर बन गए? डॉक्टर उसको कहते हैं जिसके पास डॉक्टरी का इल्म हो, जिसने सीखा हो, उसी को डॉक्टर कहेंगे ना। कि जिसने इंजेक्शन लगाना ना आता हो उसको, उसको डॉक्टर कहा जाएगा? नहीं। एक बंदा खड़ा होकर कहता तुम्हें बिल्डिंग बनानी? हाँ, मैं इंजीनियर हूँ। अच्छा, तुमने पढ़ा, डिग्री दिखाओ। कहा डिग्री तो नहीं है। तो कहा फिर क्या? इंजीनियर हूँ। इंजीनियर, तुमने इंजीनियरिंग का कोर्स किया है? नहीं किया है। तो कहाँ से इंजीनियर बन जाएगा? ये बंदा सच्चा झूठा आप बताइए? झूठा होगा ना। जो डॉक्टरी का इल्म नहीं पढ़ा हो, वकालत का इल्म नहीं पढ़ा हो, इंजीनियरिंग का कोर्स नहीं किया हो और उसके बारे में कुछ मालूमात ना हो, वो कहता मैं डॉक्टर हूँ, मैं इंजीनियर हूँ, मैं वकील हूँ, ये झूठा सच्चा ये बताइए? हर कोई कहेगा तो झूठ बोल रहा है, फरार कर रहा है, धोखा दे रहा है, हम तो उससे इलाज नहीं करवाएंगे, हमें तबाह कर देगा। इसी तरह जिसके पास हदीसों का इल्म ना हो, जो न हदीसों का दर्स देता हो, न हदीसों का इल्म लेता हो, न हदीसों की रिवायत करता हो, न हदीसों के याद करता हो, न हदीसें उसको याद हो, वो खड़ा होकर कहता मैं अहले हदीस हूँ, अब आप खुद फैसला करो ये सच्चा है कोई झूठा, ये बताइए? झूठा है। चूंकि अहले हदीस उसको पूछो अहले हदीस का मतलब क्या होता है, बेटा ये तो बताओ। कहते तो अहले हदीस हो, तुम पान बेचते हो, खड़े होकर के मूतते हो, फिर कहते अहले हदीस हूँ, ये तो बताओ अहले हदीस का माना क्या होता है? ये कोई मनसब, ये कोई क्या कहते, फिरका है, कोई जमात है? ये डिग्री है, मनसब है। जिनके पास हदीसों का जखीरा और हदीसों का नॉलेज होता है ना, वह अहले हदीस होते हैं। तुम तो अभी पूरी नमाज पढ़ते हो, तुम्हें तो अपनी नमाज की भी हदीस मालूम नहीं है कि नमाज पढ़ी जाती है हदीसों में कहाँ कहाँ लिखा हुआ। बस खाली रफ़ है, याद कर लिया, एक रट डाले एक हदीस बस। अरे भाई, सरकार रफ़े हदीस पर अमल करते हैं, हुजूर ने रफ़े दैन किया भी है, छोड़ा भी है, दोनों तरीका हदीस में। बताओ किस हदीस पर अमल करोगे? ये मुज्तहिदीन बताते, उलमा और फुकहा बताते। मैंने इस तरह उम्मत को गुमराह किया जा रहा। मैं आपको इसलिए कहता हूँ प्यारे, आप भी चंद सवाल जहन में रखा करें। कोई आपके पास आए ना, उसको ऐसा सवाल कर देना ताकि वो दोबारा आपकी तरफ आने की जुरत ना करके, यार इसको बहुत मालूम है, इससे बात करने जैसा नहीं है। और मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ, सबसे जाहिल फ़िरके का नाम अहले हदीस है, बनाम अहले हदीस ये गैर मुकल्लिद कहते हैं। सबसे जाहिल, तबलीगियों से बड़ा जाहिल फ़िरका अहले हदीस के फ़िरका, कुछ नहीं मालूम होता इनके पास। अहले सुन्नत के उलमा के पास कभी नहीं जाते हैं, हमारे पास कभी नहीं आएंगे, हम बुलाएंगे भी नहीं आएंगे, किसके पास जाएंगे? वो बेचारा नादान सुन्नी जिसको अपना अकीदा नहीं पता, कलमा नहीं पढ़ना था, वहाँ जाकर रुको। और कहाँ पर? वो पान के गले पर खड़ा है, वो चार रास्ते पर खड़ा है, रोड पर, वहाँ जाकर उसको देखो यार हदीस में तो रफ़े अदन करना सरकार ने लिखा हुआ है, और दूसरी हदीस छुपा रहा, रफ़े अदन जिसमें नहीं किया सरकार ने, वो हदीस पाक जो लिखी है उसको छुपा रहा है, उसको नहीं बता रहा। ये खयानत देके क्यों? अपने गिरोह में शामिल करने के लिए, बस धोखा देने के लिए। मेरे अजीजों, ज़माना बहुत ख़तरनाक है, फितने दर फितने पैदा हो रहे हैं, बचाओ अपने आप को और हरगिज़ ऐसे लोगों की सोहबत में ना रहो। ये चंद बातें जो मैंने आपको बताई हैं ना, आप इसको याद रखें। आप याद रखेंगे तो आप किसी के दामे फरेब में नहीं आएंगे, गुमराह नहीं होंगे। तो मैं आपको फिर से बता दे रहा हूँ, ये बता रहा हूँ, आखिरी बात अर्ज़ कर रहा हूँ, बात ख़त्म। आखिरी बात यह है कि जो कहते हैं हम गैर मुकल्लिद हैं, किसी की बात कुरान और हदीस पर अमल करते हैं डायरेक्ट, जब हमारे पास कुरान और हदीस काफ़ी है तो फिर और कोई चीज़ काफ़ी नहीं है, किसी की ज़रूरत नहीं है।
चलो ठीक है, आप कुरान और हदीस पर अमल करते हो, आप हदीस कोई पढ़ करके सुनाते हो रफ़ यदैन वाली, मैं आपको पूछूं, आप ही पूछें, सवाल करें, भाई आपने सुना है कि हुजूर ने फरमाया है कि रफ़ यदैन, हाथ में रफ़ यदैन समझ रहे हैं ना, नमाज में जो हाथ कानों तक उठाते हैं, रुकू में जाए तो सज्दे में जाए तो, इस तरह ये रफ़ यदैन कहलाता है ना, ये हदीस आपने पढ़ा है, कहाँ पढ़ा है आपने? कहा कि बुखारी शरीफ में लिखा है। अच्छा, बुखारी शरीफ में लिखा है, तो ये तो बताओ बुखारी शरीफ में लिखा है तो ये कैसे आपको पता चला, किसने बता दिया कि ये हुजूर की हदीस है, ये बताओ, क्या आपने हुजूर की ज़बान से सुना है? भाई गैर मुकल्लिद तकलीद किसी की, मतलब कौन है जो नहीं करेगा? जिसने हदीस को बराह रास्त सरकार की ज़बान से सुना हो तो हुजूर की ज़बान से सुनकर अमल कर रहा हो। आप कह रहे हो कि रफ़ यदैन करो हदीस में, कौन से हदीस में? बुखारी में है। अच्छा, बुखारी में तो है, लेकिन ये कैसे कन्फर्म होगा कि ये हदीस रसूल है? ये किसने बताया, आपने सुना है? वो कहेगा कि नहीं सुना। अगर कहेगा सुना तो झूठ बोल रहा, कहेगा नहीं सुना। जब आपने नहीं सुना तो किसने बताया कि हुजूर की हदीस है कि रफ़ यदैन करो, किसने बताया? हाँ, वो कहेगा इमाम बुखारी ने बताया है, उन्होंने लिखा ना। तो हम कहेंगे भाई इमाम बुखारी क्या रसूल है? नहीं। तो इमाम बुखारी की बात आप मान रहे हो कि हदीस है, ये हदीस ज़ईफ़ है, मुहद्दिसीन बता रहे ये हदीस हसन है, ये हदीस सही है, तो आप तो इमाम बुखारी की तकलीद कर रहे हो। कुरान हदीस पर अमल क्या हुआ? कुरान में कहाँ लिखा कहाँ ये हुजूर की हदीस है? हदीस में कहाँ है कि हुजूर की हदीस है? ये इमाम बुखारी बता रहे हैं कि हुजूर की हदीस है, आपने मान लिया, तो आप तो इमाम बुखारी की मुकल्लिद हो गए, इमाम बुखारी की तकलीद कर रहे हैं, कहाँ कुरान हदीस गया आपका? ये सवाल आप समझ रहे हैं ना, इस तरह आप ये भी तकलीद कर रहे हैं, तो आप तो इमाम बुखारी की मुकल्लिद है ना, तो इमाम बुखारी की मुकल्लिद, बस हम फर्क एक, हम इमाम आजम के मुकल्लिद हैं। और इमाम बुखारी जानते हो, इमाम बुखारी के जो असाज़ा है ना, वो इमाम आजम के शागिर्द बनते हैं, अब्दुल्ला बिन मुबारक वगैरह। इमाम बुखारी से बहुत बड़ा मकाम इमाम आजम अबू हनीफा का है। इमाम आजम ताबई हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस भी हैं, बहुत बड़े मुज्तहिद भी हैं, बहुत बड़े आलिम हैं, और इमाम बुखारी सिर्फ मुहद्दिस हैं, ताबई भी नहीं है, मुज्तहिद भी नहीं है। इमाम आजम मुज्तहिद भी हैं, बहुत बड़े आलिम भी हैं, फ़कीह भी हैं, और मुज्तहिद का मकाम मुहद्दिस से बहुत बुलंद होता है, याद रखना। हम उनकी तकलीद करते हैं, आप इमाम बुखारी की तकलीद करते हैं। दूसरी बात आखिर में अर्ज़ कर देता हूँ, देखो कोई कहते हैं ना हम हदीस और कुरान को डायरेक्ट मानते हैं, ठीक है मानो, हम कहेंगे भाई नमाज फ़र्ज़ है, कहाँ फ़र्ज़ है, कहाँ लिखा जरो कुरान में बताओ, तो पढ़ करके बताएगा अकीमुस्सलात, अल्लाह ने फरमाया नमाज पढ़ो, हम जान गए कि नमाज पढ़ना है, फ़र्ज़ है। हमने कहा ठीक है, अल्लाह ने फरमाया अकीमुस्सलात, लेकिन ये तो बताओ अकीमू तो अरबी लफ्ज़ है, ये तुमको किसने बताया अकीमुस्सलात का माना होता नमाज कायम करो, ये बात किसने बताई है तुम्हें, ये बात बताओ भाई। अकीमुस्सलात कुरान का है माना, ये हम पढ़ रहे कर रहे, ये तो किसी ने बताया होगा ना कि अकीम माने कायम करो, असलात माने नमाज, जो तुम ये कह रहे हो कि नमाज कायम करो कुरान की आयत पढ़ करके बता रहे हो, तो ये किसने बताया है कि इसका माना होता है नमाज कायम करो? वो कहेगा अपने उस्ताद, हमारे उस्ताद ने बताया, हमारे मौलवी ने बताया, हमारे आलिम ने बताया। आप कहोगे यार झूठ बोलते हो, आप कहते हो हम कुरान हदीस के अलावा किसी की बात नहीं मानते, और आप तो अपने उस्ताद की बात मान रहे हो, आलिम ने आपको बता दिया अकीमुस्सलात में नमाज कायम करो, आप उसकी बात मान रहे हो, तो मुकल्लिद नहीं हुए। हम इमाम आजम की बात मानते हैं कि इस कुरान हदीस से ये मसला निकलता है, हम मुकल्लिद हो गए, बुरे हो गए, और तुम अपने उस्ताद और मौलवी और आलिम की बात मानते हो तो मुकल्लिद नहीं है, तुम्हारा दावा तो झूठा है, तुम कहते हो कुरान हदीस पर अमल करेंगे, तो इस तरह फ्रॉड करते हैं। और ये सारी चीज़ें आपको याद रखना है ताकि आप इनके धोखे से बच सकें, समझ रहे ना। इसी को तकलीद कहते हैं कि बग़ैर दलील का मुतालबा किए हुए किसी आलिम की फ़कीह की बात मान लेना, ये जो है ना ये तकलीद कहलाता है। और मैंने आपको कुरान भी पेश किया, हदीस भी पेश की, और ये सारी चीज़ें याद रखें कि कुरान और हदीस में तमाम बुज़ुर्गों का, मुहद्दिसीन का, मुफस्सिरीन का ये नज़रिया वक़ीदा था कि तकलीद करना ये वाजिब है। और क्या कहते हैं कि तमाम उम्मत ने हमेशा तकलीद को किया है, और कोई भी उम्मत गैर मुकल्लिद नहीं गुजरी है। और जो आम मोमिनीन का रास्ता छोड़कर गलत रास्ता इख्तियार करेगा, वो अल्लाह ने उसके बारे में क्या अंजाम फरमाया मैंने आपको सुना दिया। लिहाजा मेरे अजीज़ों, हरगिज़ इनके दामे फरेब में ना आए, और अहले सुन्नत और जमात जो मज़हब हक़ है इसी पर कायम रहें, और ना ऐसे लोगों की बातें सुने कि आपके जहन में कुछ खलफशार पैदा हो और आप फिर जो है ना गुमराहियत की तरफ जाएँ। अल्लाह ताला बस हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए और हमारे अकीदों की हिफाजत फरमाए। आखिर में आपको वजीफ़ा अदा कर देता हूँ, आज का वजीफ़ा यह है कि जिन्नात आसेब असरात बलियात आफात अचानक से हिफाजत के लिए, बाज़ औक़ात बच्चे घर में डरते हैं, औरतें होती हैं वो डरती हैं, बहुत ही आसान वजीफ़ा है, घर में पढ़ करके सो जाना है इसको।
रात में सोने के टाइम 21 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कितनी मरतबा? 21 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सबको आता है ये पढ़ करके, अव्वल आखिर एक एक बार दुरूद शरीफ पढ़ करके सो जाए, इंशाल्लाह अचानक मौत से भी इस अमल की बरकत से हिफाजत रहेगी। जिन्नात, आसेब, जो हवाएँ, बलाएँ, तमाम असरात, हर तरह की बलाओं से इंशाल्लाह हिफाजत होगी। क्या चीज़ पढ़ना है? 21 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ करके सो जाए। इसी तरह घर में बच्चे वगैरह हैं, घर में औरतें हैं, डर लगता रात में, बाज़ औक़ात बच्चों को डर जाते हैं ना, तो उनको ये ताकीद करे कि रोज़ाना ये वजीफ़ा 21 मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ करके सो जाएंगे, तो इंशाल्लाह कोई चीज़ उनको नुकसान न देगी।